हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताएंगे कि आपका स्पीकर जो है बहुत कम आवाज़ निकाला है, जिससे कि आप लोग काफ़ी परेशान हैं। आप मार्केट में जाते हैं सर्विस सेंटर पे ले जाकर, तो वहाँ पे फालतू पैसे आप लोग यहाँ पे बर्बाद कर देते हैं। आपका फ़ोन जो है पानी में चला गया है या इस पर कचरा धूल जम गया है, तो दोस्तों आपको सर्विस सेंटर पे जाने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग, दो ट्रिक बताएंगे। इस दोनों ट्रिक को करने के बाद दोस्तों आप लोगों का स्पीकर इतना तेज़ बजेगा, बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो दोस्तों वीडियो को कंटिन्यू देखना है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पहला ट्रिक क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है, ठीक है। मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद दोस्तों नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग आपको मिल जाएगी जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग। इस पर क्लिक करना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इसके अंदर आपको मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी की सेटिंग, तो इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको मिलेगा हेयरिंग का ऑप्शन, तो इस पर सेलेक्ट करना है दोस्तों। इसके अंदर आपको मिलेगा मोनो ऑडियो। अब मोनो ऑडियो दोस्तों यहाँ पे बंद पड़ा है, तो इसको आपको ऑन कर देना। बस इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक होना है, और बैक होने के बाद पहला ट्रिक आपको ये करना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आप लोगों का दूसरा ट्रिक करने के लिए आप लोगों को एक एप्लीकेशन छोटा सा डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है स्पीकर बूस्ट। ये दोस्तों आपको प्ले स्टोर से आसानी से मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने इसको ओपन कर दिया है। आप लोगों को डाउनलोड पहले करना है, उसके बाद आपको ओपन करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है ये ओपन हो रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा फ्री में है, थोड़ा सा ऐड वैड आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे इसको हटा देना है कुछ इस तरीके से। तो मैं यहाँ पर इसको हटा देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री डॉट का ऑप्शन, इस पर सेलेक्ट करना है, सेटिंग पे चले जाना है, और यहाँ पे मिलेगा मैक्सिमम अलाउ बूस्ट सेटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, 10%, 20% और 100% तक है। तो दोस्तों इसको मैक्सिमम आप लोगों को 60% तक रखना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं रखना। उसके बाद बैक होना है, और बैक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे 60% करेंगे तो यहाँ पे आपको 10% बढ़ेगा मात्र। अब वहाँ पे 60% कर लिया। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बढ़ाना है, यहाँ पे आप लोगों को कर लेना है कुछ 30% तक, ठीक है। 30% तक करेंगे दोस्तों तो आप लोगों को ये जो है आप लोगों का केवल नीला रहेगा। मान लीजिए कि अभी तक दोस्तों आप लोगों का जो भी है स्पीकर सेव रहेगा। अगर दोस्तों इसको हम बढ़ा लेंगे इस तरीके से तो हमारा यहाँ से रेड शुरू हो जाता है। जब ये लाल हो जाएगा तो दोस्तों हमारा स्पीकर फटने का डर रहता है। तो आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, 30% तक रखना है। और उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे अपना कोई भी ऑडियो बजा लेना है या कोई वीडियो बजा लेना है। आपको चेक करना है कि हमारा स्पीकर है इसका वॉल्यूम तेज़ हुआ है या नहीं हुआ है। अगर दोस्तों आपका स्पीकर तेज़ आवाज़ निकालना शुरू कर दिया तो आप लोगों को इतना पर ही रखना है। अगर दोस्तों अभी नहीं आप लोगों को यहाँ पे सही हुआ तो आपको थोड़ा सा इसको बढ़ा लेना है, ठीक है। तो आप लोगों को यहाँ पे इसको 40% पर कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको 40% पे कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। इतना करने के बाद दोस्तों अब इसको आगे नहीं बढ़ाना है। अगर आप लोग इसको फुल कर दोगे तो आपका स्पीकर जो है फट सकता है। तो दोस्तों आपको यहाँ पे 40% पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर से आपको ऑडियो या वीडियो कोई भी गाना चला के देखना है कि आपका स्पीकर तेज़ हुआ है या नहीं। अगर हो गया है तो दोस्तों आप लोगों को इतना पर ही रख देना है। अब दोस्तों ये दोनों ट्रिक अगर आप लोग अपना लोगे अपने मोबाइल में तो आपका जो स्पीकर है बहुत तेज़ आवाज़ निकालेगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर देना। धन्यवाद।